सो गाइस, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपना डिस्क ब्रेक का कंटामिनेशन को कैसे हटा सकते हैं। नाउ देखो, कंटामिनेशन हटाने से पहले चेक कैसे किया जाता है। तो सिंपल है, आपको बस दो सिम्टम मिलेगा। या तो आपका होगा कि आप ब्रेक लगाओगे, जैसे कि देखो हम ब्रेक लगा रहे हैं तभी ये रुक नहीं रहा है साइकिल, ये पहला सिम्टम, मतलब आपका डिस्क ब्रेक कंटामिनेटेड है। कंटामिनेशन मतलब ऑयल, ग्रीस, कुछ भी क्या बोलते हैं, अदर सब्सटेंस लगने की वजह से ब्रेकिंग पावर घट जाता है, तो उसी को फिक्स करना होता है। ठीक है। जो सेकंड हो सकता है कि आप जब भी ब्रेक लगा रहे हो तो आपका डिस्क ब्रेक आवाज़ कर रहा हो, वो भी रीज़न होता है कंटामिनेशन का। या तीसरा जिसमें आपको दोनों होगा, वैसे दूसरे में भी आपको रुकेगा नहीं। तो रीज़न तो बता दिए, कैसे चेक करना है ये भी बता दिए। अब सिंपली हम लोग बात करते हैं कैसे फिक्स करना है। तो ज़्यादा हार्ड नहीं है, बहुत सिंपल प्रोसेस है। चलो जल्दी वीडियो पे चलते हैं। अब सबसे पहले हम लोग बात करते हैं क्या क्या प्रोडक्ट्स चाहिए इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए। तो सबसे पहले तो आपको एक प्रॉपर लिक्विड चाहिए होगा ना। यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहले या तो आप प्रॉपर इस तरह का डिस्क ब्रेक क्लीनर यूज़ कर सकते हो, कोई भी ब्रांड का, ये लिपवाइप का स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, हमको अच्छा लगता है इसलिए हम यूज़ करते हैं। या दूसरा, ये महंगा आता है तो आप यूज़ कर सकते हो आइसोप्रोफिल अल्कोहल, ये 99% आइसोप्रोफिल अल्कोहल, आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। दोनों में से कोई भी चलेगा। तो इस वीडियो के लिए हम ये यूज़ करने वाला है क्योंकि ये बहुत सस्ता आपको मिल जाएगा, कहीं भी कोई भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, इसलिए। नाउ देखो, अब कुछ जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है ना, वो सब आपको कंपलसरी, वो आपको चाहिए। उसके लिए कुछ क्या बोलते हैं, सेकेंडरी प्रोडक्ट नहीं है। तो सबसे पहले हम लोग को चाहिए एक टिश्यू पेपर या कोई भी पतला क्लॉथ जो कंटामिनेटेड नहीं हो। तो हम आपको बोलेंगे आप टिश्यू पेपर या टॉयलेट पेपर जो भी ले लेना। उसके बाद आपको चाहिए एक नोज प्लायर या नॉर्मल प्लायर भी चलेगा आपका ब्रेक पैड निकालने के लिए। और कभी कभी कुछ साइकिल में ज़रूरत पड़ता है ये पेचकस का, मतलब स्क्रू ड्राइवर का, तो ये आपको चाहिए। ठीक है, ये सब प्रोडक्ट हो गया। जब सब प्रोडक्ट मिल जाए तो चलो जल्दी से हम लोग फिक्स करते हैं प्रॉब्लम को। सबसे फर्स्ट स्टेप में हम लोग को करना है क्या है कि हम लोग अपना डिस्क ब्रेक का डिस्क को साफ करना है। हम सबसे पहले आपको सजेस्ट करेंगे कि आप अपना व्हील को बाहर निकाल लेना, क्योंकि हम लोग को इसमें डिस्क ब्रेक का डिस्क को एक्चुअली साफ करना है ना। तो अगर व्हील लगा होगा तो आपको दिक्कत होगा, आसानी से नहीं होगा। तो व्हील निकाल लेना, वैसे भी आपको फ्यूचर में भी निकालना ही होगा व्हील। तो सबसे पहले आप आइसोप्रोफिल अल्कोहल या डिस्क क्लीनर जो भी लेना है लो, और उसको अपना टिश्यू पेपर या टॉयलेट पेपर पे डालो। अच्छा खासा मात्रा में डालना कि वो पूरा वेट हो जाए पेपर। और उसके बाद आपको अपना क्लीन करना होगा। एंड इसमें आपको मल्टीपल टिश्यू पेपर या टॉयलेट पेपर लगेगा, क्योंकि एक बार में ये नहीं होता है साफ। जैसा कि देख सकते हो, हम इसको साफ़ करें एंड ये पेपर भी फटेगा। तो आपको बस ये प्रोसेस फॉलो करना है, अच्छा से दबा के, मतलब एक्चुअली आपको प्रेशर लगा के साफ़ करना होगा। जैसे कि यहाँ देख सकते हो कितना गंदगी यहाँ पे आ रहा है। तो यही गंदगी को हम लोग को निकालना है, क्योंकि यही गंदगी रीज़न है कंटामिनेशन का। नाउ देखो, जब भी आपका पेपर सूखेगा ना, तब आपको वापस से ये अल्कोहल या फिर डिस्क क्लीनर उसको लगा के आपको साफ़ करना होगा। एंड आप पेपर चेंज कर करके आपको ध्यान रखना कि जो ब्लैक वाला पार्ट है उसको 2-3 बार लगातार आप नहीं टच करो। अगर आपका पेपर ज़्यादा गंदा हो जाता है तो पेपर चेंज करो और दूसरा पेपर लगाओ। आपको तब तक ये प्रोसेस रिपीट करना है जब तक आपका जो पेपर है वो पूरा साफ़ नहीं हो जाए। जैसे कि यहाँ देख सकते हो ये ऑलमोस्ट पूरा साफ़ हो चुका है। तो हम इसको पीछे भी एक बार वाइप करेंगे एंड उसके बाद हम बढ़ जाएंगे नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। तो यही सिंपल प्रोसेस, आपको बस ऐसे करके साफ़ कर देना है। एंड जब सेकेंड स्टेप है, इसमें हम लोग को करना है, हम लोग को अपना जो कैलिपर का पैड्स है ना, उसको हम लोग को साफ़ करना है ना। हम एक चीज़ बताना भूल गए थे, अगर आपको ऑर्गेनिक पैड लगा होगा तो वो आवाज़ नहीं करेगा, वो सिर्फ आपका क्या बोलते सही से काम नहीं करेगा। अगर सेमी मेटालिक पैड रहेगा तो वो आवाज़ भी कर सकता है, नहीं भी कर सकता है, और काम नहीं करेगा सही से कंटेमिनेशन होने की वजह से। नाउ कैलिपर वाला थोड़ा लेंदी प्रोसेस है। इसमें आपको सबसे पहले आपको जो पीछे पिन होता है उसको निकालना होगा। तो आप अपना ये प्लायर लेना है एंड उससे जो ये पीछे जो क्या बोलते हैं टेढ़ा रहता है ना, उसको आपको सीधा करके पिन बाहर निकाल लेना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे जो ये पिन वाला पार्ट, इसको आपको अंदर की ओर पुश करना है। तो उससे आपका जो ये पैड से ये बाहर निकलेगा, आपको आराम से निकालना होगा। ये हाइड्रोलिक ब्रेक का है, बहुत सारा क्या बोलते हैं मैकेनिकल ब्रेक में भी सेम प्रोसेस होता है, आप उसको निकाल लेना। उसके बाद आपको ये आइसोप्रोफिल अल्कोहल को टिश्यू पेपर या टॉयलेट पेपर जो भी है उस पर आपको डालना है। एंड आपको ये ब्रेक पैड को साफ़ करना है ना। जैसे कि यहाँ भी आप देखोगे तो ये सब ब्रेक पैड में ना बहुत ज़्यादा गंदगी होगा, ये देखो। तो आपको यही करना है एंड ये प्रोसेस फॉलो कर करके आपको साफ़ करना है। मल्टीपल टाइम आपको ये प्रोसेस फॉलो करना होगा। और आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि आप गंदा वाला पार्ट को दोबारा ब्रेक पैड पे ना लगाओ। तो इस चीज़ का ध्यान रखते हुए आपको साफ़ करना है। एंड नाउ देखो,
बहुत बार वीडियो में रहता है ना कि आपको बर्न करने के लिए बोला जाता है, तो उसका ज़रूरत नहीं। एक्चुअली ब्रेक पैड बर्न करना सेफ़ नहीं होगा, तो इसलिए आप ब्रेक पैड बर्न मत करना, ये प्रोसेस फॉलो करना। हम बहुत बार यूज़ कर चुके हैं ये प्रोसेस, ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। और जब तक हम ये प्रोसेस फॉलो करते हैं, आप जाके चैनल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल पे ऐसे ही मज़ेदार वीडियो आ रहेगा साइकिलिंग रिलेटेड कंटेंट। तो जाके सब्सक्राइब करो और हम लोग वीडियो कंटिन्यू करते हैं। तो पहला ब्रेक पैड हो चुका है, अब सेम प्रोसेस फॉलो करके आपको सेकंड ब्रेक पैड भी करना है। जैसे कि आप देख चुके हो कि हमको बस आपको आइसोप्रोपिल अल्कोहल को लेना है टिश्यू पेपर या टॉयलेट पेपर पे, उसका आपको क्लीन करना है। आपको तब तक उसको क्लीन करना होगा जब तक आपका पूरा का पूरा साफ़ नहीं हो जाए। और उसके बाद अब आप देखो, हम इसको लगाने का बता देते हैं। तो सबसे पहले आपको ये पिन को ना, ये देखो, ये जो रिज है यहाँ पे आपको लगाना होगा, ध्यान से देखना। एंड दूसरा, आपको जो दूसरा ब्रेक पैड है उसको पिन के ऊपर डालना होगा, ठीक है। तो ये डाल लोगे, अब देखो ये पूरा सेटल हो गया है। एंड इसके बाद आपका प्रोसेस बहुत सिंपल है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको इसको प्रेस करना और ध्यान रखना ये अपना अलाइनमेंट सही रहे, ये हिले डुले नहीं ज़्यादा पिन, क्योंकि हिले डुले अगर आपको लगाने में दिक्कत होगा। तो बस आपको ऐसे फिक्स करके रखना है एंड आपको अपने कैलिपर में इसको इंस्टॉल कर देना है। यहाँ पे थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है, हाइड्रोलिक ब्रेक में याद रखना आप लीवर ना प्रेस करो, नहीं तो आपको बहुत दिक्कत होगा, ठीक है। तो इसको अंदर इंसर्ट कर दो एंड वापस से वही जैसे निकाले थे वही हम लोग को लगाने के लिए करना है। आपको ये पिन को वापस अंदर लगाना होगा। तो पिन को लगाने में आप ध्यान से लगाना, ज़्यादा ये क्या बोलते ऊपर नीचे नहीं हो जाए, ठीक है। तो उसके बाद आपको वापस से इसको टेढ़ा कर देना है, अच्छा से बेंड कर देना ताकि पिन बाहर नहीं निकले। और हम लोग का हो चुका है ना, हम लोग का पूरा कंटामिनेशन फिक्स हो चुका है। हम दिखा देते हैं आपको, ये देखो। अभी अगर हम अपना ये फ्रंट ब्रेक लगाएंगे तो देखो कितना ही प्रेशर लगा दे, अभी आगे नहीं जा रहा। तो ये सिंपल था प्रोसेस, यही तो प्रोसेस आपको फॉलो करना था। और आप देख चुके हो हम लोग का कंटामिनेशन फिक्स हो गया है। तो सिंपल है, जाके फॉलो करो, अपना कंटामिनेशन फिक्स करो। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे टॉप 5 टिप्स जिससे आप अपना डिस्क ब्रेक का पावर को बढ़ा सकते हो। तो वेट करना वीडियो के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन हैव अ गुड डे एंड बाय बाय।